तो इसलिए हमारे फायर है। तुझे पता है कि हम लोग को आइसक्रीम मिल सकती है? हाँ नहीं वापस घुमाना, मैं भूल गया था। ये क्या ये यार क्या कर रहा है यार, ये क्या आग वाला पिज्जा लेके आया यार। एक सेकंड, ये फायर वाला पिज्जा है। अभी ठंडे पिज्जा की टेस्ट की जाए। ठंडे पिज्जा का टेस्ट कैसा है? बट यार जला हुआ है ऊपर से। कैसा है? अरे कैसा क्या जल गया, ये पागल है। आपको लगा था जल गया। टेस्ट के हाँ हाँ स्मोकी पिज्जा। स्मोकी बारबेक्यू वाला पिज्जा। अपने से तो इनको पानी का स्वाद आएगा ना। नहीं नहीं, तुम लोग नीचे का खा, ये खा। अच्छा लगा।